दवा को WHO ने बैन कर रखा है वह मोदी जी के अमृत काल में अस्पतालों में बंट रही है। राजस्थान MP में अब तक 13 बच्चों की जहरीली कफ सिरप पीने से मौत हो चुकी है। केसन्स फार्मा यह कफ सिरप बनाती है। ये दवा ब्लैक लिस्टेड होने के बाद भी मुफ्त दवा योजना में बांटी जा रही थी। मतलब पीते रहो मरते रहो। मौत नहीं हत्या है। कोई इतना बेईमान कैसे हो सकता है। स्वास्थ्य मंत्री JP नड्डा को तो इस्तीफा दे देना चाहिए। शेयर कीजिए इस वीडियो को और लोगों को जागरूक कीजिए। क्या अब भी सवाल नहीं पूछा जाना चाहिए? जय हिंद।